सत श्री अकाल, तुसी देख रहे हो डी फाइव चैनल पंजाबी ते मैं हाँ इमरान खान। लगातार सिंगू बॉर्डर दी असी तुहानू जानकारी दे रहे हैं। इत्थे किहो जिहा माहौल है, बॉर्डर ते की स्थिति आ, स्टेज की कारगुजारी की है, हर पल तुहानू जानकारी दिंदे आ। ग्राउंड जीरो तो असी रिपोर्टिंग कर रहे हैं। पहले दिन तो ही तुहानू दस दिए कि जदों इत्थे जो किसान मजदूर संघर्ष कमेटी होवे, भावें 30 किसान जथेबंदियां होण, यह पहुंचिया नहीं सी। उन्होंने तो पहला ही डी फाइव चैनल ते ग्लोबल पंजाब टीवी जो इत्थे आके मोर्चा संभाल चुकिया सी, तां जो दर्शकों तक पल पल की जानकारी हर एक मूवमेंट असी दिखा सकीए। साडी कोशिश रहिंदी है कि हर एक अपडेट दस दिए तुहानू दस दिए कि हाले तक कोई भी जो सिट्टा नहीं निकलिया। मीटिंगा ते मीटिंगा कीतियां जा रहियां सी। कल प्रैस कॉन्फ्रेंस जिहड़ी तुहानू दिखाई सी, उस प्रैस कॉन्फ्रेंस दे विच वी यही वड्डे ऐलान होए सी कि जिहड़े हुण 14 तरीक नूं पूरे भारत के टोल प्लाजे जो बंद रहणगे, ते नाल ही गल हुई सी कि जिहड़े बाईकाट कीता जाऊगा जियो दे सिम होण, भावें अंबानियां ते अडानियां कारपोरेट घरानियां दीआं जिहड़ियां भी कंपनियां ने उहनां दे बाईकाट कीता जाऊगा। हुण असी मौजूद हाँ किसान मजदूर संघर्ष कमेटी के मोर्चे दे विच, ट्राली दे विच असी बैठे हाँ। तस्वीर दिखा दिंदे हां किस तरह इत्थे सवेर तो ही जिहड़े इकट्ठे होंदे ने, जो नौजवान होण, भावें कोई भी किसी तरह के भी किसान ने, जो ਉਹ ਗੱਲਬਾਤ ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਮੇਅਰ ਸਿੰਘ ਤਲਵੰਡੀ ਮੌਜੂਦ ਨੇ, ਕਿਸਾਨ ਮਜ਼ਦੂਰ ਸੰਘਰਸ਼ ਕਮੇਟੀ ਦੇ ਆਗੂ ਨੇ, ਜੋ ਉਹਨਾਂ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਮੇਅਰ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਸੰਘਰਸ਼ ਲੰਬਾ ਚੱਲ ਰਿਹਾ, ਮੀਟਿੰਗਾਂ ਬੁਲਾਈਆਂ ਜਾ ਰਹੀਆਂ ਨੇ, ਰਣਨੀਤੀਆਂ ਕਿਸਾਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਵੀ ਉਲੀਕੀਆਂ ਜਾ ਰਹੀਆਂ ਨੇ, ਪਰ ਹਾਲੇ ਕੋਈ ਸਿੱਟਾ ਨਹੀਂ ਨਿਕਲ ਰਿਹਾ। ਕਿਸਾਨ ਮਜ਼ਦੂਰ ਸੰਘਰਸ਼ ਕਮੇਟੀ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਆਗੂ ਹੋਣ ਦੇ ਨਾਂ 'ਤੇ ਮੈਂ ਮੇਅਰ ਸਿੰਘ ਤਲਵੰਡੀ ਬੋਲਦਾ ਹਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਮਾਧਿਅਮ ਨਾਲ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਫਤਿਹ ਬੁਲਾਈਏ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਇਹ ਜੋ ਵਾਰ ਵਾਰ ਮੀਟਿੰਗਾਂ ਹੋਣੀਆਂ, ਗੱਲ ਸਿਰੇ ਨਾ ਲੱਗਣੀ, ਅਸਲ ਵਿੱਚ ਨਾ ਅਜੇ ਮੋਦੀ ਦੀ ਨੀਅਤ ਸਾਫ਼ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਅਹਿਮਦ ਸ਼ਾਹ ਅਡਾਨੀ ਅਬਾਨੀ ਦੇ ਇਸ਼ਾਰਿਆਂ 'ਤੇ ਚੱਲਦਾ ਵਾ। ਜਦੋਂ ਉਹਨੂੰ ਭਗਵਾਨ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਹੋ ਗਿਆ, ਜਦੋਂ ਲੋਕਾਂ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਹੋਇਆ, ਜਿਹੜਾ 135 ਕਰੋੜ ਲੋਕ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਚੁਣ ਕੇ ਆਪਣੀ ਵੋਟ ਦੇ ਕੇ ਪੂਰੇ ਦੇਸ਼ ਦਾ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਬਣਾਇਆ ਵਾ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅੱਖੋਂ ਉਹਲਿਆਂ ਕੀਤੀ ਬੈਠਾ ਵਾ, ਅਤੇ ਇਹਦੀ ਨਜ਼ਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੇਵਲ ਦੇ ਕੇਵਲ ਅਡਾਨੀ ਅਤੇ ਅਬਾਨੀ ਦਿਖਾਈ ਦੇ ਰਿਹਾ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਜਿਹੜੀ ਮੀਟਿੰਗ ਕਰਦਾ ਬੇਸਿੱਟਾ ਨਿਕਲਦੀ ਏ, ਕਾਮਯਾਬ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ? ਕਿ ਵੇਖੋ, ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਕਾਨੂੰਨ ਬਣਾਇਆ ਗਿਆ, ਜਿਹੜੇ ਉਹ 3 ਕਾਨੂੰਨ ਹੈ, ਦੂਜਾ 3 ਉਹ ਅਤੇ ਚੌਥਾ ਕਾਨੂੰਨ ਹੈਗਾ ਬਿਜਲੀ ਬੋਰਡ ਨੂੰ ਪੂਰੇ ਦੀ ਪੂਰੇ ਨੂੰ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਥਾਈਂ ਦੇਣਾ, 5ਵਾਂ ਕਾਨੂੰਨ ਹੈਗਾ ਵਾ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਅੱਗ ਲਾਉਂਦੇ ਆ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਹਰਿਆਣੇ ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਲੋਕ, ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਅੱਗ ਲਾਉਂਦੇ ਅਤੇ 1 ਕਰੋੜ ਰੁਪਈਆ ਇੱਕ ਜੁਰਮਾਨਾ ਕਰ ਦੇਣਾ, 5 ਸਾਲ ਦੀ ਕੈਦ ਕਰ ਦੇਣੀ, ਇਹ ਬਹੁਤ ਘਾਤਕ ਆ। ਇਹ ਨਾਦਰਸ਼ਾਹੀ ਰਾਜ ਆ, ਜਿਹੜਾ ਨਾਦਰਸ਼ਾਹੀ ਰਾਜ ਆ, ਜ਼ਬਰਦਸਤੀ ਮੰਨ ਲਓ, ਜ਼ਹਿਰ ਤਾਂ ਜ਼ਹਿਰ ਹੀ ਆ ਨਾ। ਮੋਦੀ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿ ਰਹੇ ਵੀ ਕਿਲੋ ਜ਼ਹਿਰ ਆ, ਹੁਣ ਕਿਲੋ ਜ਼ਹਿਰ ਦਿੱਤਾ ਸਾਨੂੰ, ਇੰਨਾ ਹੀ ਖਾ ਰਿਹਾ। ਹੁਣ ਉਹ ਕੀ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਕਿ ਮੈਂ ਸੋਧ ਕਰਕੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਾਈ ਆ ਕੇ ਜ਼ਹਿਰ ਦੇ ਦੇਣਾ। ਹੁਣ ਵੇਖੋ, ਜ਼ਹਿਰ ਤਾਂ ਜ਼ਹਿਰ ਹੀ ਨਾ, ਭਾਵੇਂ ਉਹ 100 ਗ੍ਰਾਮ ਹੀ ਆ, ਅਤੇ ਇੱਕ ਪ੍ਰਪੋਜ਼ਲ ਬਣਾ ਕੇ ਘੱਲੀ ਉਹਨਾਂ, ਉਹਦੇ 'ਚ ਕੀ ਆ ਵੀ ਸ਼ਹਿਦ ਵਿੱਚ ਸ਼ਹਿਦ ਪਾਤਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ, ਵੀ ਇਹ ਮਿੱਠਾ ਕਰਕੇ ਖਾ ਲੈਂਦੇ। ਪਰ ਜਿਹੜੀ ਇੱਥੋਂ ਦੀ ਕੌਮ ਆ, ਪੂਰੇ ਭਾਰਤ ਦੀ 507 ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਪਲੇਟਫਾਰਮ 'ਤੇ, ਉਹ ਮਜ਼ਦੂਰ ਹੋਵੇ, ਉਹ ਕਿਸਾਨ ਹੋਵੇ, ਉਹ ਦੁਕਾਨਦਾਰ ਹੋਵੇ, ਉਹ ਮੁਲਾਜ਼ਮ ਹੋਵੇ, ਜਿਵੇਂ ਰੇਲਵੇ ਦਾ ਪੂਰਾ ਮੁਲਾਜ਼ਮ ਨਾਲ, ਮੁਲਾਜ਼ਮ ਆਪਣੀਆਂ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਬਣਾਈਆਂ, ਉਹਨਾਂ 'ਚ ਮੀਟਿੰਗਾਂ ਕਰ ਕਰਕੇ ਪੂਰੇ ਭਾਰਤ ਦਾ ਮੁਲਾਜ਼ਮ ਨਾਲ ਆ ਕੇ ਖਲੋ ਗਿਆ ਵਾ, ਜਿਹਦੇ 'ਤੇ 12 ਤਰੀਕ ਨੂੰ, ਕੱਲ੍ਹ ਨੂੰ ਹੁਣ ਪੂਰੇ ਭਾਰਤ ਦੇ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਨੇ ਫੈਸਲਾ ਕੀਤਾ ਕਿ ਜਿੰਨੇ ਟੂਲ ਪਲਾਜ਼ੇ ਆ ਉਹਨਾਂ 'ਤੇ ਅਸੀਂ ਬਵਾਂਗੇ, ਅਤੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਵੀ ਪਰਚੀ ਨਹੀਂ ਕੱਟਣ ਦਾਂਗੇ। ਜਿੰਨੇ ਡਾਨੀਆਂ ਬਾਨੀਆਂ ਦੇ ਮੌਲ ਆ ਪੂਰੇ ਭਾਰਤ 'ਚ ਬੰਦ ਕਰਾਂਗੇ, ਜੀਓ ਛਿੰਬ ਆ ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਬੰਦ ਕਰਾਂਗੇ। ਇਹੜੇ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਫੈਸਲੇ ਆ, ਇਹ ਲੋਕ ਰਹਿ ਰਹੇ ਆ, ਇੱਥੇ ਸਮਝਦਾਰੀ ਦਾ ਪੱਧਰੇ ਬਣਾਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਮੋਦੀ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ। ਤੁਹਾਡੇ ਮਾਧਿਅਮ ਰਾਹੀਂ ਮੈਂ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਵੱਡੇ ਲੋਕ ਆ, ਤੁਸੀਂ ਵੱਡੇ ਨਹੀਂ ਜੇ, ਵੱਡੇ ਲੋਕ ਤਾਂ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਆਫਤ ਨਾ ਆ ਜਾਵੇ ਕਿ ਮੋਦੀ ਜੀ ਇੱਕ ਰਾਜਾ ਹੋਇਆ ਸੀ, ਮੈਨੂੰ ਉਹਦਾ ਨਾਮ ਵਿਸਰ ਗਿਆ, ਉਹਨੇ ਵੀ ਇਤਨਾ ਲੋਕਾਂ ਨਾਲ ਕੀਤਾ ਸੀ, ਪਰ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਉਹਨੂੰ ਜਹਾਜ ਆਪਦੇ ਬੰਗਲੇ 'ਚ ਮੰਗਾ ਕੇ ਸਿੱਧਾ ਉੱਡਣਾ ਪਿਆ ਸੀ, ਧਰਤੀ 'ਤੇ ਤੁਰ ਕੇ ਨਹੀਂ ਕਿਸੇ ਨੇ ਜਾਣਤਾ, ਸਿੱਧੀ ਇੱਦਾਂ ਦੀ ਬਣੀ ਖੜੀ ਆ। ਪਰ ਲੋੜ ਆ ਸੰਯਮ ਦੀ, ਜੋ ਬਿਲਕੁਲ ਸਾਨੂੰ ਆਸ ਆ ਕਿ ਸਾਡਾ ਜਿੰਨਾ ਵੀ ਕੇਡਰ ਆ, ਕਿਸਾਨਾਂ ਦਾ, ਮਜ਼ਦੂਰਾਂ ਦਾ, ਦੁਕਾਨਦਾਰਾਂ ਦਾ, ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਸਾਥੀ ਆ, ਭਾਵੇਂ ਉਹ 20 ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ, 30 40 ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ, ਜਿਵੇਂ 507 ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਤਾ, 507 ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਦੇ ਪੂਰੇ ਭਾਰਤ ਦੇ ਵਧੀਆ ਆਗੂ ਆ ਕਿ ਬੜੇ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਸਮਝਾ ਕੇ
तो जो अपना संघर्ष कर रहे हैं ये तो कल जरा वा वो पूरे जो टूल प्लाजे उन्होंने आ 14 तरीक न एक होर भी मैसेज आ रहा वा वे भी कोशिश आ कि पूरे भारत रेलां बंद करा दे इदा का जी स्थिति आ ये जेड़ा सेरा वा सारा प्रधानमंत्री नूं जांदा जे वो अज गल कर लवे अड़ियड़ वतीरा छड़ दे अज ही लोग घरों चले जाण वेखो राजा तो आ ना जो प्रजा की गल मनदा जिहड़ा प्रजा की गल नहीं मनदा उहदे परतवर बाणी जांदा वा राजे शी मुकदम कुत्ते जाए जिरान जागे सुते फिर इहदी जिहड़ी शीआं वाली भड़कवा ते कुत्तियां वाली सोच आ जिहड़ी उह माड़ा पाणा माड़ा माड़ा पाखा इस करके इहनूं जरूर चाहीदा वा कि अपने डानियां ना बानियां ना अपने अहमद शाह ना अहमद शाह ना विचार करके ते जरूर बार बार मीटिंग बुलाउणियां अज भी किसान मजदूर संघर्ष कमेटी वालों ये पूरा पूरा साडा ऐलान है कि जिन्ना चेर 507 जहेबंदियां प्लेटफॉर्म के नाँ लियां असी गल नहीं करांगे इहनूं संघर्ष नूं लम्मा लड़ांगे तो इहड़ा संघर्ष जे कोई रूप होर भी धारण कर सकता क्योंकि इत्थे सानूं कोई बद्धा नहीं होया असी केवल तो केवल इत्थे पूरे भारत के लोगों की शांति लई शांति बनाए रखनी अपने जिहड़े असी कैंप बनाए आ उन्हां कैंपां ते बैठे हाँ कि जे फौज वाला वा तो वह भी साडा वा पुलिस वाला वीर वह भी साडा वा क्योंकि एक भरा फौज दे विच आ एक भरा साडे नाल बैठा कितें उहदा भरा बैठा कितें प्यो बैठा कितें माँ बैठी आ जे सी आर पी वाला वा कित प्यो बैठा कित मां बैठा इस तरह जो सी आर पी बी एस एफ फौज फिर पुलिस उस भी वर्ग की जी पुलिस आ जो नौकरी कर रहे वो सारे साढ़े आपदे आ सू आस वार के सू आस वा जो अंदोलन आनू तार पीड़ो करने लिए मोदी जी बहुत हथकंडे वरतन दे पर जिन्हें भी मुलाजिम आ आस आ कि वह भरा तो भरा डंडा नहीं मारूगा हो सकता है कि जी सा फौज आ कोई भी मोदी फटकारा पा रहे ये नहीं करना चाहिए इतिहास है सू वी मेहर जी जिहड़े तुसीं गल कर रहे हो जिवें किसान मजदूर संघर्ष कमेटी देख रहे हैं असीं शुरू तो ही एक अपना जिवें केंद्र रवैया अपना रही है उस तरह का रवैया इन्हां मीटिंगां दे विच नहीं जा रही किसान मजदूर संघर्ष कमेटी भावें रेलों की गल होवे उन्होंने हले तक भी मंजूरी नहीं दी तुहाडी जो आगू ने हले भी रेलों दे पटड़े ते बैठे ने कि असीं यात्री ट्रेनां चलन नहीं देणियां पर इत्थे जिहड़ियां 13 किसान जथेबंदियां बुलाईआं गईआं सी अमित शाह हुरां वल्लों उन्होंने यह लोड़ नहीं सी कि जब तक साड़ी बाकी दी जथेबंदियां नूं जिवें बुलाउंदे सी हर बार भावें कि 30 किसान जथेबंदे नूं ही बुलाउंदे सी उवें बुलाउंदे तां असीं जांदे जेकर वह चले गए शायद सरकार दी मनशा कुछ होर सी वेखो भावें 13 जान भावें 10 जान इहो जी गल नहीं कोई हैगी जो 13 कल्ले गए तो जथेबंदी नहीं सहमति नाल गए असीं ਉਹ ਵੱਖਰਾ ਪੱਖ ਆ ਕਿਸੇ ਨਹੀਂ ਜਾ ਰਹੇ ਪਰ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਭਰਾਤਾ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ਾਂ ਸੀ ਨਾ ਕਿ 13 ਬੁਲਾ ਲਈਏ ਸ਼ਾਇਦ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਾੜੋ ਤੇ ਜਿੱਤੋ ਦੀ ਰਾਜਨੀਤੀ ਅਪਣਾ ਰਹੀ ਸੀ ਸਰਕਾਰ ਵੇਖੋ ਉਹ ਤਾਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤੁਰੇ ਆਉਂਦੇ ਆ ਪਾੜੋ ਤੇ ਰਾਜ ਕਰੋ ਜੇ ਸਾਨੂੰ ਪਾੜਨ ਤੇ ਰਾਜ ਹੋ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਧਰਮ ਦੇ ਨਾਂ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਕੀ ਬਣਾਇਆ ਸੀ ਕਿ ਹਿੰਦੂ ਨੂੰ ਤੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਨੂੰ ਟਕਰਾ ਕੇ ਭਾਈ ਭਾਈ ਨੂੰ ਟਕਰਾ ਕੇ ਮਰਾਇਆ ਜਾਵੇ ਭਾਵੇਂ ਉਹ ਜਾਵੇਂ ਮਸਤ ਦਾ ਫੈਸਲਾ ਹੋਵੇ ਚਾਹੇ ਉਹ ਮੰਦਿਰ ਦਾ ਫੈਸਲਾ ਕੋਈ ਵੇਖੋ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨੇ ਇਹਦਾ ਫੈਸਲਾ ਕੀਤਾ ਹੈ ਅਵਲ ਅੱਲਾ ਨੂਰ ਪਾਇਆ ਕੁਦਰਤ ਕੇ ਸਭ ਬੰਦੇ ਏਕ ਨੂਰ ਤੇ ਸਭ ਜਗ ਉਪਜਿਆ ਕੌਣ ਭਲੇ ਕੋ ਮੰਦੇ ਵੇਖੋ ਜਿਹੜੀਆਂ ਏਜੰਸੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ जो सियासी लोग होंगे उन्होंने कोई धर्म नहीं होंगे पर अं चाहे हाँ जी किसान मजदूर संघर्ष कमेटी आ जड़ा पूरे भारत का एक गुलदस्ता है जो तरह तरह दत्तियां है वेखो एक रंग जोड़ा उन्होंने देखा तो पूरा नहीं जापता पर जो सारे रंगा दुलदस्ते पत्तियां हो बड़ा सुंदर लगता है जोड़ा पूरे भारत का तरह तरह दत्तियां जिद हिंदू आ मुसलमान आ सिख आ ईसाई आ क्रिश्चन भाईचारा वा ये सारे एक गुलदस्ता है ਇਹਦਾ ਗਲਦਸਤਾ ਇਹਨੂੰ ਤੋੜਨ ਦੀ ਅਮਿਤ ਸ਼ਾਹ ਹੋਣਾ ਸੌਂਖਾ ਦੀ ਆ ਕਿ ਹਿੰਦੂ ਨੂੰ ਤੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਨੂੰ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਭੜਕਾ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅੱਤਵਾਦੀ ਸੱਤਵਾਦੀ ਕਹਿ ਕੇ ਹੁਣ ਜਿਹੜੇ ਇੱਕ ਹਿੰਦੂ ਭਰਾ ਨੇ ਲਿਖਿਆ ਸੀ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਸਿੱਖ ਆ ਉਦੋਂ ਕੇ ਅੱਤਵਾਦੀ ਹੁਣ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਬੈਠਾ ਹਾਂ ਮੈਂ ਤਰਸ਼ਗਰ 'ਚ ਬੈਠਾ ਮੈਂ ਕੌਣ ਫਿਰ ਮੈਂ ਵੀ ਅੱਤਵਾਦੀ ਹਾਂ ਇਹ ਤੇ ਹਿੰਦੂ ਭਰਾ ਬੜੇ ਬੈਠੇ ਆ ਇਹ ਤੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਭਰਾ ਬੜੇ ਬੈਠੇ ਆ ਕੇ ਵੇਖੋ ਗੱਲ ਆ ਕਿੱਤੇ ਦੀ ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਡੇ ਕਿੱਤੇ ਤੇ ਵਾਰ ਆ असी एक वा जिहड़ा इह गुलदस्ता वा फुल्लां दा इहनू मोदी शाह किसे भी कीमत ते असी तैनू नहीं तोड़न देंगे इहदी पत्ती पत्ती नहीं होण देंगे हिंदू मुसलमान नू सिख नू ईसाई नू जे अपने सिर लाउणे पए असी सिर ला देंगे लेकिन इह भाईचारा नहीं टुटण देंगे जिहड़ा तुसी बाहरलियां स्टेटां नाल रल के ये साढ़े ते वार कर रहे नहीं होण देंगे देश नहीं विकण देंगे इत्थे जिन्ने मर्जी लम्मे संघर्ष करने पए
एक तुसीं टोल प्लाजे बंद करन दी जिहड़ी रणनीति उलीकी आ हुण कि भारत विच टोल प्लाजे बंद होणगे, एक सुणिया सी कि जिहड़े जयपुर ते दिल्ली हाईवे आ उह वी बंद करना, उस तों इलावा की तुहाडी रणनीति की रहिण वाली आ अगली? देखो जे इह ना पंजे कानून रद्द होए ते संघर्ष आ, वेखो संघर्ष 507 जथेबंदियां इहदे ते सहमती कर कुछ वी कर सकदे आ, इहदे ते उह पूरा पूरा भारत बंद कर सकते हैं, समर्था रखते हैं, क्योंकि भारत के लोग आ, तो जो लोग आम मुहारे उठ जाए तो उदो फिर कुछ भी कर सकते। क्यों 8 तरीक नूं भी करिया सी भारत बंद, जो उस तो बाद शायद उसे दिन रात नूं 8 तरीक नूं ही अमित शाह होरां ने मीटिंग बुला ली सी, उम्मीदा सी कि शायद भारत बंद का कुछ असर देखने नूं मिलिया कि अमित शाह होरां ने मीटिंग बुला ली शायद कुछ खुशखबरी मिलेगी, पर अजिहा नहीं होया। वेखो अजे हार हथ कंडे वरतन दे, क्योंकि जो अड़ियट वरतीरा हो जाए ना कि नक का सवाल मोदी शायद है, मैं शायद नक का सवाल आ, पर असं इतने चाहते हैं कि नक का सवाल छड़ दे, इतने इन्होंने लोगों का सवाल बना के इन्होंने लोगों के अंदर किदा वड़ना, ये प्यार वाले लोग आ, इन्हों जे एक कदम प्यार कर दे जिस तरह भाई गुरदास जी ने लिखा है कि चरण शरण गुर एक पैंडा जाए चल कोस पैंडा सतगुर अगे हो लेते, जे कि मोदी जी एक एक कदम वधाने नाले मेरा ख्याल 100 कदम ये लोग जोड़े वधाउन दे अगे, पर अजे उन्होंने अड़ी वतीरा नक का सवाल बनया खड़ा, ये लोग सानू नवाउन लई आए आ, असीं नवाउणा नहीं गा, पर ये लोग नवाउन नूं नहीं आए मोदी शाह जी, ये अमित शाह जी नवाउन नहीं आए, ये अपने हक लैण लई आए आ, जिहड़ा साडा राइट हक मंगना साडा अधिकार है, असीं रोज़ धरना करके आपदा हक मंग सकते हैं, ये तुहाडा इरादा हुण तुसीं की करना, अगों हक देना है कहिंदा झोली 'च कुछ होर पाउणा वा, असीं तां कहिंदे आ वी जे होर कुछ वी पाउणा तां लियाओ, असीं तैयार आ, ये कोई दो रैं नहीं है, ये जिन्हें भी आए आ ये जान वाले नहीं गे, ये लड़के मरन वाले आ। पंजाब की गल करिए, पंजाब दे विच जिहड़े सियासी लीडर ने वो हमेशा तो ही कोशिशा करते कि जिहड़े नौजवानों अपने पिछे ला लिए, नौजवानों अपने पिछे ला के सियासी रोटियां सेकते, नौजवानों के जिहड़े रैलियां दे विच वड्डे पद्धर ते देखा जाता सी, पंजाब दे जिहड़े सियासतदान ने रैलियां च नौजवान ही ज़्यादा इकट्ठ हुंदा सी, नौजवान अज्ज नौजवान ना ही इत्थे रैलियां च आए ना ही किसी सियासी पार्टी की सहते आए हैं, अज्ज किसानां दे नाल तुरे ने, अज्ज अपने बाप दादियां दी बनाई हुई जमीनां बचाउण दे खातर तुरे ने, की कहोगे? साढ़े पंजाब नूं बड़ा भंडिया गया सियासी लोगों ने, जिनस ने बड़ा भंडिया कि नशई हो गया है, इतने छेवा दरिया वग गया है, मैं खुश हाँ, मेरा बड़ा मन खुश है, जब मैं वेना चार जमें नौजवान पंजाबी तुरे फिरते, एक चपेड़ आ इस सरकार के मूँह के चपेड़ आ कि जेडे भारत सूबे बदनाम करते कि नशई आ, अज वो नौजवान जे नशई हो फिर वो सारी रात ड्यूटी नहीं कर सकता, अज सामने मिसाल आ कि पंजाब का नौजवान, हरियाणे का नौजवान, पूरे भारत का नौजवान, पंजाब नूं खास करके कहा कि बार्डर का इलाका है, पर अज पंजाब के नौजवान ने आपकी हिक ते थापड़ा मार के गल कहता है कि मैं किसान का पुत हां ते मैं किसानी खातर अपना खून भी लाऊंगा, जेड़ा मैनू नशई का तोबा लगा सी भाई ला के मरे मारिया वैना जनसियां दा सी, बिल्कुल पंजाब दे विच कोई नशा नहीं करता, कोई नशा नहीं खाता, ये सिर्फ कौन लोग आ जेड़े सियासी लोग आ गुमराह करके साडे नौजवानों मगर लाई फिरदे, नौजवानों पता लग चुका वा कि साडा दुश्मन कौन आ ते साडा सज्जन कौन, सियासी लोग अज भी नहीं हटते, अज भी इतने धरने जाके बह रहे, पर जी साड़ी स्टेज आ अं सियासी लोग बोलना नहीं देंगे किसी, हले भी 2022 वोटा लेने के खातर सियासत रची जा रही है, हजे भी हथकंडे अपना रहे हैं सियासत के लोग, जो सियासतदान ने देखो पूछ मारनी उन्होंने फितरत आ, क्योंकि जो सियासी लोग होंगे ना वो पूछ मारनी मारनी उन्होंने, ये समझदारी का पद्धर आए अं कि पहचान जाने असी की कर जाने, साडे विच क्वालिटी चाहिए आ कि असी अपने आप नूं संभाल के संजम वरत के इस संघर्ष नूं चंगा रूप दे दईए। D5 चैनल पंजाबी पूरे सब्सक्राइब करो, बैल आइकन पे क्लिक करो।